दोस्तों ट्रस्ट गीजर ने लॉन्च किया है फ्री गिफ्ट इनसाइड का कंसेप्ट। बिल्कुल सही सुना आपने। ट्रस्ट गीजर में बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि हमारे को जो है कनेक्शन पाइप चाहिए साथ में, तो हमने स्टील कनेक्शन पाइप और ब्रास के दो है फास्टनर जो हमने डाले हैं, बिल्कुल फ्री है बिल्कुल गीजर के अंदर। तो किसी को भी ऑल ओवर इंडिया डीलरशिप चाहिए हो, होलसेल में चाहिए हो, घर के लिए चाहिए हो, हर तरीके की हमारे पास फैसिलिटी है। 3 लीटर से लेकर 50 लीटर तक हर प्रकार के ट्रस्ट इंडस्ट्री में गीजर बन रहे हैं इस समय। कस्टमर केयर नंबर आप देख सकते हैं, ऑनलाइन सर्विस आप ले सकते हैं। तो कहीं भी आपको चाहिए गीजर, इमीडिएटली संपर्क करें होलसेल प्राइस में, बेस्ट क्वालिटी में। थैंक यू, धन्यवाद।